24 घंटे में टीथ ग्राइंडिंग कैसे बंद करें, वो भी एक 20 रुपए की किचन आइटम से आपका 2 लाख का डेंटल रिपेयर बचा सकता है। आप सोच रहे होंगे माउथ गार्ड चाहिए होगा, रॉन्ग। इसका सोल्यूशन आपके किचन में छुपा हुआ है। कॉर्क को दांतों के बीच लाइटली प्लेस करो 30 सेकंड्स, दिन में 3 बार। मैसेटर मसल रिबूट हो जाता है। सिंपल साइंस। कॉर्क इक्वल प्रेशर बनाता है, ये रिट्रेन करता है आपके बाइट को। बिल्कुल फ्री अलाइनमेंट। कॉर्क का टेक्सचर ब्रेन को सिग्नल देता है, जॉ रिलैक्स। ये स्ट्रेस ग्राइंडिंग लुक तोड़ता है। नो पिल्स नीडेड। नेक्स्ट टाइम वाइन खोल रहे हो, कॉर्क संभाल के रखना।